तो आज मैं आप लोगों को टॉप 3 कुछ ऐसे ट्रैक्टर बताने वाला हूँ जो कि 50 एचपी के अंडर में आ जाते हैं और काफ़ी बेस्ट वर्क भी करते हैं। तो नंबर 3 पर आता है हमारा फार्म ट्रैक का 45 पावर मैक्स जो कि एक बढ़िया ट्रैक्टर है और 50 एचपी के अंडर में आ जाता है। तो नंबर 2 पर आता है हमारा स्वराज का 855 एफई जो कि काफ़ी बेस्ट ट्रैक्टर है। एंड स्वराज की कंपनी में बोला जाए तो ये वाला जो मॉडल है वो काफ़ी बेस्ट है। और अब मैं आप लोगों को नंबर 1 वाला बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आप शिव जी के सच्चे भक्त हो, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट में जय श्री महाकाल जरूर लिख दीजिए। तो नंबर 1 पर आता है हमारा जॉन डियर का 5050 डी। जैसे कि आप जानते ही काफ़ी फेमस मॉडल है, 50 एचपी के अंडर में भी आ जाता है और काफ़ी बेस्ट ट्रैक्टर है।